बहुत बहुत आपका स्वागत है। इस समय हम लोग इंडिया गेट देखने आए हुए हैं। ये देखिए इंडिया गेट की पार्किंग है। कई लोग यहाँ घूमने आए हुए हैं क्योंकि मौसम आज बड़ा सुहाना हो गया है। हल्की हल्की बारिश हो रही है, धीमी धीमी। लोग आनंद ले रहे हैं। देखिए गाड़ियों की लाइन भी लगी है। पार्किंग में काफ़ी घूम के आना पड़ता है। वो देखिए इंडिया गेट वो सामने रहा। अभी हम लोग नज़दीक चल के देखते हैं उसको। यहाँ बोटिंग का भी लुत्फ़ तो लोग उठा रहे हैं। यहाँ पे पान वान भी काफ़ी लोकल आइटम्स मिल रहे हैं। बोटिंग का काफ़ी आनंद लोग उठा रहे हैं। वो देखिए काफ़ी सैलानी यहाँ घूमने के लिए आ रहे हैं। मौसम खराब भी कह सकते हैं, मौसम अच्छा भी कह सकते हैं। खास बात यह है कि यहाँ पे आम दिनों में भी तगड़ी भीड़ होती है। भीड़ शहीदों को नमन करने आती है नहीं आती ये तो नहीं पता, लेकिन भीड़ हमेशा इंडिया गेट पे रहती है। फोटो खींच दोगे भैया? क्या रुपए में हैं? अरे नहीं यार, कम में खींचो। वीडियो बना रहे थे। ये देखिए सामने इंडिया गेट अब आ गया है। काफी भीड़ नजर आ रही है यहाँ पे। इंडिया गेट के ठीक सामने राष्ट्रपति भवन भी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखिए वो रहा राष्ट्रपति भवन। जूम करना पड़ रहा है आपको, शायद सही से दिख नहीं रहा होगा। हाँ, वो रहा राष्ट्रपति भवन। सीधे रोड आती है। यही वो रोड है जहाँ पे परेड वगैरह होती है। देखिए काफ़ी भीड़ है, काफ़ी सैलानी आ रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। हम लोग फ़िलहाल ये ज़ेब्रा क्रॉसिंग क्रॉस करके इंडिया गेट की तरफ जाएंगे। ज़ेब्रा क्रॉसिंग क्रॉस करते ही इंडिया गेट की तरफ आ जाएंगे। यहाँ रेड लाइट होती ही गाड़ियाँ सब रुक जाती हैं। कितने में? 30 20 भाई फोटो बढ़िया में आए, कोई पैसा नहीं, छोड़ जाना। ये तो बहुत दिन की है। ये देखो ये फोटो बढ़िया में आए, मैंने कह दी कोई पैसा नहीं। आओ आप
डोनेशन के लिए भी लोग खड़े हुए हैं। ये सोसाइटी कैंसर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करती है। जो लोग डोनेट करेंगे वहाँ पैसा जमा होगा, तो किस प्रकार सहायता होगी फिर उनकी? संस्था द्वारा, तेज बोलिए थोड़ा। संस्था द्वारा होती है, प्रेसिडेंट कर सकते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। बहुत ही खास दिन पे आज हम लोग आए हुए हैं। आज कारगिल का विजय दिवस भी मनाया जा रहा है। यहाँ सभी को श्रद्धांजलि दी गई है इंडिया गेट पे, और शायद इससे बेहतर जगह कोई हो नहीं सकती है शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए। चलिए, वीरों को श्रद्धांजलि दे दिया हमने भी। कोई ऐसी बात ना करें। प्लीज मुझे भेज दीजिए। मुझे यकीन है यहाँ पर कई लोग अभी अपने आप को एंडोर्स करने के लिए तैयार हो गए, ड्राफ्ट के लिए तैयार हो गए। और मुझे इतना अच्छा लग रहा है, आप सब लोग जब बोल रहे थे यहाँ पे हमारे साथ ऑडियंस में लोग जुटते गए, बाहर से लोग आए हुए हैं, खास इस फंक्शन के लिए नहीं आए थे, आपको सुना, यहाँ रुके, डटे रहे। और मुझे अच्छा लग रहा है कि मुझे उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि वो भी कुछ शब्द बोलेंगे। मुझे अच्छा लग रहा है। प्लीज, ये हम सबका फंक्शन है, भारतीयों का फंक्शन है, और आज हमें गौरव महसूस हो रहा है कि भारतीय सेना के, भारतीय वीरों के लिए आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, उनका वैलर, उनकी बहादुरी, उनकी शहादत सेलिब्रेट कर रहे हैं। नमन नमन नमन। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं विजय डाल जी को, प्लीज आप 2 लाइनें बोलना चाहते हैं, प्लीज वेलकम साहब। इतना अरमान है हम निकले इस देश की खातिर, बस इतना अरमान है, एक बार इस राह में मरना
सौ जन्मों के समान है।